फ्रेंड्स, स्वागत है आप सबका हमारे यूट्यूब चैनल में। आज हम बनाएंगे सुपर स्पॉन्जी दही भल्ले। इसके लिए मैंने धुली हुई उड़द की दाल को रात भर भिगो के रखा था और सुबह उठ के इसका 2-3 बार अच्छे से धो के सारा पानी निकाल लिया था। उसके बाद मैंने इसको मिक्सी के जार में डालकर अच्छे से ग्राइंड किया था। मिक्सी के जार में डाल के अच्छे से ग्राइंड करेंगे। देखो फ्रेंड, बैटर हमारा हो गया है। अब इसमें हल्का सा नमक डाल के इसको अच्छी तरह से फेंटेंगे। यहीं पे हमें अपनी सारी मेहनत करनी होती है, क्योंकि जितनी अच्छी तरह हम इसको फेंटेंगे हमारे दही बड़े जो है वो उतने ही ज़्यादा स्पॉन्जी और फ्लफ़ी बनेंगे। देखिए फ्रेंड, जितनी भी हमें ताकत है सारी इसमें लगा देनी है और फिर एक कटोरी में थोड़ा सा पानी डाल के इसको चेक करेंगे। अगर हमारा बैटर जो ऐसे पानी में तैर जाता है, मतलब हमारे दही भल्ले का बैटर जो अच्छे से हो गया है। अब मैंने कुछ इमली और खजूर की चटनी थी जिसको अच्छे तरह से ठंडे पानी में डाल के मिक्स किया था और ये चटनी मैंने तैयार की थी। ये रेडीमेड चटनी थी और ये हमारी चटनी बिल्कुल तैयार हो गई है। तेल गरम हो गया है। अब मैं चम्मच में पानी लगा के दही भल्लों को इसमें ऐसे डालूंगी। इससे हमारा ये जो बैटर है वो चम्मच के साथ चिपकेगा नहीं और हमारे दही भल्ले जो है वो बड़ी आसानी से बन जाएंगे। देखिए फ्रेंड, कितने अच्छे भल्ले बनके तैयार हुए हैं। इसका एक दूसरा तरीका भी है, इसको हाथ की मदद से भी हम ऐसे बना सकते हैं, इसलिए मैंने दोनों तरीक़ों से इसको बनाया था। इससे भी हमारे भल्ले जो हैं काफ़ी अच्छे गोल गोल राउंड शेप में बने थे। देखिए फ्रेंड, कितने अच्छे बने हैं। और ऐसे करके मैंने सारे भल्लों को बना लिया था और एक प्लेट में डाला था। अब इसके लिए थोड़ी सी दही लेंगे जिसको अच्छी तरह से जिसमें चीनी डाल के अच्छी तरह से इसको फेंट लेंगे, क्योंकि मीठी दही भल्लों के साथ अच्छी लगती है। फिर इसमें थोड़ा सा काला नमक भी मैंने डाला था और अच्छे से मिला लिया था। अब हम हल्का गुनगुना पानी लेंगे, उसमें अपने भल्ले डाल देंगे ताकि जो हमारा ऑयल है वो सारा निकल जाए। फिर अब मैंने एक प्लेट में दही डाला था और ऊपर से 2-4 दही भल्ले निचोड़ कर डाल दूँगी। तो इन भल्लों को मैंने निचोड़ लिया है और अब प्लेट में डाल दिया है। ऊपर से फिर से मैंने इसमें दही डाला था। ऐसे करके मैंने सारी प्लेट में भल्ले भर लिए हैं और ऊपर से दही डाल दिया है। अब मैं इसमें सॉस डालूँगी और फिर जो मैंने इमली और खजूर की चटनी बनाई थी वो भी इसमें डाल दूँगी और साथ में बूंदी जो होती है बूंदी भी मैंने इसमें डाली थी। आप इसमें गार्निशिंग में कुछ भी डाल सकते हैं। और भल्ले हमारे रेडी हो गए हैं फ्रेंड, बहुत ज़्यादा टेस्टी बने थे। तो आप भी खाओ पियो और मस्त रहो। अगर हमारी वीडियो अच्छी लगे तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें ताकि हम आपके लिए और वीडियो लेते आएँ। थैंक यू।